फार्म ट्रक शट 2016 मॉडल 5,90,000 हुआ है। सुपर मैक्स फार्म ट्रक शट है 15 मॉडल। मॉडिफाइड 70 गलिया फाइबर 70 म्यूजिक सिस्टम सब कुछ साथ में ही है। जो खड़ा हुआ तलवंडी मंडी में, अगर किसी भाई ने लेना हो तो आप पंजाब में तलवंडी साबो ट्रैक्टर मंडी है, वहाँ पे आपको मिल जाए ट्रैक्टर। कोई भी ट्रैक्टर लेना चॉइस आपके पास बहुत सारी होंगी, जो कि हर बुधवार लगा है। बात रहा इस ट्रैक्टर की, इसकी टायर बताऊँ, टायर इसके दोनों अगले पिछले 80 पीछे हैं 80%। पावर स्टीयरिंग डबल एक्टिंग है भाई, 3 सिलेंडर। और पिछले रमा में वेट है जाकर, ताकि सुपर मैक्स है इससे 5 साल हुआ मरा। हाँ, सुपर मैक्स में वेट डाल रखे हैं रमा में। चौदह टायर है वो, 14/28 के। फाइबर 70 गलिया, म्यूजिक सिस्टम भी 3 ईयर वारंटी। तलवंडी मंडी में बादशाह के लिए खड़ा ट्रैक्टर ये, 14 टायरों में रमा वेटर। सुपर मैक्स में के पीछे से थोड़ा हड़वा यार, EPI नहीं हो सुपर मैक्स। किसी भाई लेना था फतेह तलवंडी मंडी में आकर संपर्क कर लो, मिल जाएगा। बुधवार लगा दो। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो। थैंक यू दोस्तों।